नमस्कार जी, नमस्कार। कैसा लग रहा है यहाँ पर? बढ़िया, आप सुनाइए, आपको कैसा लग रहा है? फीलिंग वेरी हैप्पी। एंजॉय कर रहे हैं यहाँ पे? बिल्कुल बिल्कुल। ये देखिए मॉडल आ रही है, वो आ रही है। बैग में रखते हैं छतरी के नीचे, यहीं छतरी के नीचे रख देंगे ना, रख दे। इस टाइम हम लोग जुगनी वाटरफॉल में हैं, आप देख सकते हैं यहाँ का व्यू। मॉडल आ रही है, पहले छाता खोल लिया। आप देख सकते हैं हमारी सवारी है। लेके आना चाहिए था ना। बारिश कंटिन्यू हो रही है और हम जुगनी फॉल से सीधा वापस जा रहे हैं। यहाँ से 2 किलोमीटर आगे है जुगनी फॉल। अब हम वशिष्ठ टेम्पल जा रहे हैं। वैसे तो पहले आता है वशिष्ठ टेम्पल, बट हमने कल ही सोचा कि जुगनी फॉल पहले होके आते हैं, देन वशिष्ठ टेम्पल जाएंगे। हल्की हल्की बारिश। रोड भी आप देखेंगे तो बिल्कुल ऐसा नहीं है कि बारिश में आप स्लिपरी हो रहा है या कुछ प्रॉब्लम हो रही है, ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। गाय घास चल रही है। चलो दिस वे। दोबारा ऐसे क्या है डॉग का नाम तो बताओ। डॉग का नाम क्या? क्या नाम बेटा?
कौन सी ब्रीड? जर्मन शेफर्ड और हस्की का फ्यूजन है। मिक्स है। हाँ फ्यूजन एक बार जब भी आ रहा है 2 मंथ का है। अच्छा आज में क्यूट है। फोटो नहीं खींच रहे हैं। पूरे दिन हम भीग रहे हैं, सुबह से मॉर्निंग से बारिश हो रही है। नेट चल रहा है ना, वो फोन करना उसको काम देखिए। हेलो गाइस, मैंने अभी अपनी एडिटिंग ख़त्म कर ली और आज मैंने दूसरे ऐप में किया है। तो आप बताना कि पहले ये फर्स्ट वीडियो से अच्छी थी कि नहीं थी, कमेंट सेक्शन में आप ज़रूर बताना। फिर नेक्स्ट वीडियो में हम आपको बताएंगे कि मैंने कौन से ऐप से की थी। और जो ये वाली वीडियो थी मेरी, वो छोटी बनी थी क्योंकि जो मम्मी ने मेरी जो एक वीडियो बनाई थी वो बनाई थी फ़ोन से, और फ़ोन से वर्टिकल और हमें चाहिए होती है यूट्यूब में लैंडस्केप में। तो इसलिए हमारी वीडियो छोटी बनी है। और अब आप भी ध्यान रखना आपसे कि अगर आपको कोई वीडियो बनानी हो तो आप उसे हॉरिजॉन्टल में बनाएं, मतलब लैंडस्केप में बनाएं, वर्टिकल में ना बनाएं, वरना फिर वो यूट्यूब से जो शॉर्ट्स होते हैं ना, शॉर्ट्स ही वर्टिकल में बन सकते हैं या फिर हॉरिजॉन्टल। शॉर्ट्स दोनों में बन सकता है, लेकिन जो बड़ी वीडियो होती है जैसे कि व्लॉगिंग टाइप की, वो लैंडस्केप में बनती है। तो आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है। अब मैंने तो अभी अपनी एडिटिंग ख़त्म कर लिया। आप कमेंट सेक्शन में बताना कि वो पहले वाली कि वो फर्स्ट वाली से अच्छी थी कि नहीं। तब तक मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। बाय।